ऑफिस का काम ख़त्म करने के बाद मैं शाम को अपने छत पर आ गई, क्योंकि ये जो घिउरा यानी कि नेनुआ की बेल है जिसे मैंने अपने बैकयार्ड में लगाया था, वो अब मेरे छत पर आ चुकी है और अब ये मेरे सीढ़ी घर तक भी जा रही है। तो भाई मेरे अंदर इतनी शक्ति तो नहीं है कि मैं इतना उछल कूद करके कहाँ-कहाँ से जाऊं और ये नेनुआ यानी कि घिउरा तोड़ूं। तो फिलहाल मैंने इस रस्सी की मदद से उसको बांध करके उस आम के पेड़ तक मैं जा रही थी, ताकि मैं ये जो रस्सी है उसको आम के पेड़ में बांध दूँ। लेकिन जब तक मैंने इस रस्सी को आम के पेड़ में बांधना शुरू किया, तब तक वहाँ जो मैंने रस्सी बांधी थी वो खुल गई। अब मुझे आ गया गुस्सा, क्योंकि मेरी बहन ये जो वीडियो रिकॉर्ड कर रही थी उसे मुझे समझाना पड़ रहा था, बहन ऐसे ऐसे तुम्हें क्लिप लेना है। तो चलिए अब मैं दोबारा ऊपर आ चुकी हूँ और ये जो रस्सी मैंने बांधी थी उसको ठीक करने के बाद मैंने इस घिउरा की बेल को उस रस्सी में पूरा ट्रैप कर दिया, ताकि ये अपना रास्ता बदल ले। फाइनली मेरा ये काम हो गया और अब मैं बहुत खुश हूँ। बाय।